खर्राटे लेने वाला स्नोमैन। बर्फीले गांव फ्रॉस्टविल में हर कोई स्नोमैन बनाना पसंद करता था, लेकिन एक स्नोमैन था जो बहुत खास था। वह खर्राटे ले सकता था। उसका नाम स्नूजी था और उसके खर्राटे इतने तेज थे कि वे गड़गड़ाहट की तरह सुनाई देते थे। एक सर्दी की रात गांव वालों ने एक गहरा हूर हा आवाज सुनी जो पहाड़ियों में गूंज रही थी। यह स्नूजी था जो चैन की नींद सो रहा था। आवाज इतनी तेज थी कि किसी को भी नींद नहीं आई, यहाँ तक कि तारे भी उसकी खर्राटों की लय में टिमटिमा रहे थे। गांव वालों ने स्नूजी की मीठी नींद को खराब नहीं करना चाहा, इसलिए उन्होंने उसके लिए रुई और चमकदार धागे से एक विशाल जोड़ी ईयरमफ्स बनाई। उन्होंने इसे धीरे से उसके बर्फीले सिर पर रख दिया और इसी के साथ फ्रॉस्टविल में फिर से सबसे शांत और आरामदायक रातें लौट आईं। नैतिक शिक्षा। कभी कभी थोड़ी सी दया और रचनात्मकता सबसे मजेदार समस्याओं को हल कर सकती है।